हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कामथपेट्स। कामथपेट्स में फिर एक बार सेल का वीडियो है ये। आज के इस वीडियो में सारे आपको हाई म्यूटेशन के बडीज हैं सेल के लिए, जो कि कोलकाता के दमदम प्लेस से हैं। कोलकाता के हमारे सब्सक्राइबर हैं जिनको ये सारे बडीज अर्जेंट में सेल करना है, तो परचेज़ करने के लिए आप सेलर से कांटेक्ट करें। सेलर का नंबर आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो थोड़ी सी लंबी है क्योंकि बहुत सारे बडीज हैं। इसमें आपका रेनबो बडीज़, बैकफिल, टफ्ट क्लियरिंग और भी बहुत सारे बडीज़ हैं, हॉलैंड क्रॉस, जो कि सेल के लिए अवेलेबल हैं। तो जो लोग बडीज़ का शौक़ रखते हैं उनके लिए बेहतरीन वीडियो है ये। वीडियो को पूरा अंत तक देखिए और हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का वीडियो हम लाते रहते हैं। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहें। एक से बढ़कर एक टॉप क्वालिटी के हाई म्यूटेशन के बडीज़ हैं, जो कि सारे आपको सेल के लिए अवेलेबल हैं और सेलर को अर्जेंट में सेल करना है ये। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों, आप भी चाहते हैं अपने किसी पेट्स का वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड कराना तो बिल्कुल कराएं। इसके लिए हमें कांटेक्ट करें। हमारा कांटेक्ट नंबर आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और वीडियो को अंत तक देखें। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।